अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आई एम बुशाली विद इजी इंग्लिश। और आज हम आर कंट्रोल साउंड सीखने जा रहे हैं। आई और आर मिलकर की साउंड प्रोड्यूस करता है। लुक एट द एग्जांपल्स। बर्ड, बर्ड। आप इसको अगर अलग पढ़ेंगे तो ब ई बिर ड बिर्ड पढ़ा जाएगा, लेकिन ये आर कंट्रोल साउंड है, इसलिए हम आई और आर को एक ही साउंड से पढ़ेंगे। बर्ड, बर्ड। ग ल गर्ल। ख स्कर्ट, स्कर्ट। जैसे कि आप जानते हैं एस और एच मिलके एक डायग्राफ बनता है। ये एक डायग्राफ हो गया और सेकंड डायग्राफ हुआ हमारा आई और आर। शर्ट। टी डर्टी, डर्टी। बहुत से लोग ये सवाल करते हैं कि 13 को 13 क्यों नहीं पढ़ा जाता, क्योंकि इसमें आई आया है। तो इसका रीज़न भी यही है कि यहाँ पर ये आर कंट्रोल साउंड है, इसलिए इसको हम मिला के पढ़ेंगे थ थर टीन, 13. Look at another example. These are dogs. These are dogs. ये dogs हैं. These are their plates. यहाँ पे भी देखें, deer में की साउंड आ रही है। Their plates. These are their plates. So friends, आज हमने आर कंट्रोल साउंड आई आर के बारे में सीखा। उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपके लिए फ़ायदेमंद होगी। लाइक एंड शेयर आवर वीडियो एंड सब्सक्राइब आवर चैनल। अल्लाह हाफिज़।